दोस्तों, आज हम बनाएंगे सर्दियों वाली चाय। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊंगी कि तुलसी जी 2 पत्ते हैं तुलसी के, और एक ये भी है तुलसी। तो ये है रामा, इसको हम गर्मियों में चाय में डालते हैं। और इस पत्ती को ये है श्यामा, तो ये गर्म होती है तो ये सर्दियों में डालते हैं। और ये गर्मियों वाली ठंडी होती है, इसको डालने से आपको ठंडक मिलेगी। हम बनाने जा रहे हैं सर्दियों वाली चाय। तो मैंने ये अदरक ली है, और ये 1 लौंग, 2 से 3 कप चाय बनानी है हमें, और 2 इलायची। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने इसमें ये पानी 1 गिलास इसमें डाल दिया। इसको अब हम उबालेंगे। ये पानी जब उबल जाएगा फिर इसमें बाद में हम अदरक, चाय पत्ती सब कुछ डालेंगे। अदरक इसमें हम ग्रेट नहीं करेंगे, इसी में कुचल करके डालेंगे। ऐसा करने से चाय में टेस्ट बहुत अलग ही आता है इसका। पानी में उबाल आ गया है, देखिए। तो इसमें हम डाल देंगे। ये सर्दियों वाली चाय है। आपके जोड़ों में दर्द हो या आपको जुकाम हो, आपके कहीं भी दर्द हो, आपका सिर दर्द हो रहा हो, तो आपको इससे आराम मिलेगा। इसमें मैंने लौंग और इलायची देखिए डाल दिया। इसको भी हम कर लेंगे। और ये 4 से 5 ये तुलसी की पत्ती हैं, इनको भी हम इसी में डाल देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे उबलते हुए पानी में इनको, देखिए। इसी में मैंने ये सब डाल दिया है। ये पानी 2 मिनट से ज़्यादा टाइम हो गया उबलते उबलते। अब इसमें हम डालेंगे चाय पत्ती। चाय पत्ती ये डाल दी मैंने 1 चम्मच और आधी 1 चम्मच। अब चाय पत्ती का कलर आने देते हैं। इसके बाद इसमें डालेंगे हम चीनी। आप शुगर फ्री पीते हो तो आप इसमें चीनी ना डालें। मैं 3 कप चाय बना रही हूँ तो इसमें 2 चम्मच चीनी, 1 और भर के 2 डाल दिए हमने। इसको भी उबलने देते हैं, ये उबल जाएगी। यदि आप गर्मियों में पिएं तो आप इसमें, देखिए दोस्तों, ये पानी उबल चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दूध। मैंने 1 गिलास ही दूध लिया है, देखिए। बढ़िया गाढ़ी गाढ़ी चाय बनेगी और आप सभी एंजॉय करें इस चाय को। आपका जुकाम होगा यूँ छूमंतर हो जाएगा, आप ऐसी चाय बनाएंगी तो। अब इसको दूध को हम उबलने देते हैं। देखिए ये चाय उबल रही है। इस चाय को हम 4 से 5 मिनट तक उबालेंगे। आपको ज़्यादा ही जुकाम हुआ हो या ज़्यादा दर्द हो रहा हो, वैसे तो आपको इसमें में आराम मिल जाएगा। एक कड़क चाय है। और यदि आपको नहीं मिलता है तो आप इसमें सौंठ का पाउडर भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें अदरक डाली है। आप अदरक की जगह गैस बंद करने के बाद चाय छानने से पहले इसमें सौंठ का पाउडर भी डाल सकते हैं। देखिए इसको बार बार ऐसे हिलाने से ये बढ़िया उबल जाएगी। इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है क्योंकि इसमें इलायची और लौंग डली है ना, इसलिए ये चाय बढ़िया जायकेदार है। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? आप इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, मैं आपको
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बना करके दिखाती रहूँगी। ये चाय रेडी हो गई है। अब इस चाय को हम छानते हैं। आप भी रेडी हो पीने के लिए। देखिए ये उबल उबल के इसका कलर भी बढ़िया आ गया है। देखिए अब हम इसको छानते हैं। मैंने इधर ही रख लिए हैं अपने 2 कप छानने के लिए। ये और एक ये देखिए, इसमें अब हम छानेंगे। गैस को करते हैं बंद और ये चाय छान दी। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा दोस्तों, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। लीजिए चाय तैयार है, बढ़िया खुशबूदार। आप भी पीजिए। थैंक यू।